दुनिया का सबसे खूबसूरत कातिल ये है हुडेड पिटोहुई, न्यू गिनी का वो परिंदा जो गाना भी गाता है और जहर भी रखता है। ये दुनिया का वाहिद परिंदा है जिसकी जिल्द और परों में जहर होता है। इसका जहर वो जहरीले कीड़े खाकर आता है जिन्हें ये अपना दिफा बनाने के लिए जखीरा करता है। इसमें एक ताकतवर न्यूरोटॉक्सिन पाया जाता है। छूने से शदीद खारिश, जलन और सूजन हो सकती है। ये जहर इसका सुपर पावर है। शिकारी इसे खाते ही उगल देते हैं। इस रंगीन परिंदे ने फितरत को बका का एक अनोखा सबक सिखाया। खूबसूरत मगर खतरनाक। आपका क्या ख्याल है? कमेंट्स में बताएं।